इस अल्ट्रासोनिक ह्यूमिडिफाइड मॉड्यूल को फैन के ऊपर लगा दे तब क्या ये पहले से ज्यादा ठंडा हवा देने लगेगा। मॉड्यूल को फैन के ऊपर उल्टा करके चिपकाने लगे ताकि मॉड्यूल को पानी अच्छे से मिले और फॉग ज्यादा बनाए, और मॉड्यूल को पंखे के आधे हिस्से पे ही चिपकाया ताकि बिना वायर काटे काम बन जाए। सारा मॉड्यूल चिपका दिया और बिना फैन चालू किए कुछ ऐसा दिख रहा है। और अब पहले देखते हैं बिना मॉड्यूल को ऑन करे फैन की हवा का टेम्परेचर कितना है। थर्मामीटर को फैन के ऊपर चिपका दिया पर फैन ऑन करते ही थर्मामीटर निकल गया। फिर दूसरी बार थर्मामीटर को टेप की मदद से चिपकाया और लगातार 2 मिनट तक फैन चलने के बाद सबसे कम 31.9 डिग्री सेल्सियस तक तापमान कम हुआ। और अब मॉड्यूल को ऑन कर दिया और इस बार भी फैन को 2 मिनट तक चलाने के बाद सबसे कम 29.9 डिग्री सेल्सियस तक तापमान कम हुआ। मतलब ठंडा तो